लश्कर के दहशतगर्द, अपना मुंह बंद करो। मैनेजिंग डायरेक्टर हो फिर दूसरा लश्कर बोल रहा है। अपना समझ के रखा है। सुनिए मेजर गौरव आर्य जवाब देंगे, उसके बाद में जीडी बख्शी के पास जाऊंगी, उसके बाद मुझे जीडी बख्शी के पास जाना है। के चूहे तुम्हारे टेररिस्ट जो हैं वो मारे जाएंगे बेमौत और बिल्कुल किसी से बात करने की जरूरत नहीं। पाकिस्तान से बात की, लेकिन ये कुत्ते की वो पूंछ है जो टेढ़ी रहेगी, इसको बिना काटे समस्या का समाधान नहीं होगा। आतंकवाद की जड़ पाकिस्तान है। में महबूबा मुफ्ती का ये कह देना कि नहीं चीन की तरह पाकिस्तान से भी बात कर लो, क्यों कर ले? मैडम, मेजर गौरव आर्य साहब के लिए इस शेर नजर करके शुरुआत करता हूं। अरे माजिद, आई एम नॉट योर गर्लफ्रेंड, मेरे लिए शेर नजर मत करो, तुम सवाल का जवाब दो। खामोशी को खामोशी से बात करने दे। ना मैं तुम्हारी महबूबा हूँ, ना मैं तुम्हारा मंगेतर हूँ, खामोशी को ना मैं तुम्हारी बीवी हूँ। भाई मेरे लिए शेर वेर मत करो तुम मेरे लिए पेश। अपनी बात करो, जो एंकर ने सवाल पूछा सवाल मुझे नहीं पता था आप इतने अरे जनाबे आली एंकर का सवाल, आप लखनऊ यहाँ पे रोमांटिक बातें कर रहे हो सबके बदतमीजी करेंगे। एंकर का जवाब दो दोस्त, लखनऊ से आए तो एंकर का जवाब दो जो एंकर ने सवाल पूछा है। महबूबा मुफ्ती के लिए शेर सुनाओ, मेरे लिए शेर मत सुनाओ। मेरे लिए शेर मत सुनाओ, महबूबा के लिए सुनाओ। देखिए आप श्रीनगर में बैठे हैं, वो भी श्रीनगर में बैठी है, आप ऑटो पकड़ो, गुटकर जाओ, वहां पे शेर सुनाओ। मुझे शेर मत सुनाना, मेरे पास टाइम नहीं है। जल्दी बताओ जो बात कर रहे हो। सिंपल है मैडम, बात बड़ी सिंपल है। जवाब दो। पाकिस्तान और हिंदुस्तान का रिश्ता इतना मजबूत है, इतना मजबूत है कि जब अभी हाल ही में पाकिस्तान की अफसरा ने, दानानीर मुबीन ने एक वीडियो बनाया तो पूरा भारत उछल पड़ा। कौन सा रिश्ता मजबूत है? आपका और पाकिस्तान का रिश्ता मजबूत हो सकता है, हिंदुस्तान और पाकिस्तान का कौन सा रिश्ता है? मेजर गौरव आर्य कौन से रिश्ते की बात ये कर रहे हैं? ये देखिए, मैं एक बात बताता हूँ, एक मिनट रुक जाओ। ये सब ना, ये ऐसे लोग हैं, इनको जो हमारे यहाँ जितने, एक मिनट इनसे बोलो कि चुप रहता, मैं बात करूंगा, ऐसे कैसे बात करूंगा? अरे माजिद हैदरी, सुनिए मेरी बात। माजिद हैदरी, मेजर गौरव आर्य आपको जवाब दे रहे हैं। पहली बात तो आपने बहुत शुरुआत गलत की है, ये मुशायरे का कार्यक्रम था नहीं, ठीक है? आप लोग को मुशायरा बड़ा पसंद आता है तो जाइए पाकिस्तान में और करिए मुशायरा। ये सीरियस डिबेट है और इसको सीरियस तरीके से ही आपको लेना पड़ेगा, वरना आपका फेड डाउन करवाएंगे फिर हम। अच्छा गौरव आर्य, देखिए साहब, बताइए जरा इन लोगों को। छोटी सी बात है, ये कह रहे हैं, ये लोग ऐसे हैं, ये माजिद हैदरी जैसे, इनको ना तो समझ है, ना अकल है, ना शऊर है, ना इल्म है, इनको कुछ भी नहीं। मैं इनको सिखाता हूं, फिर मुझे मेजर गौरव आर्य की कोचिंग क्लास शुरू करनी पड़ेगी। देखिए हमारे जो, एक मिनट रुक जाओ माजिद हैदरी, वरना मुझ जैसा अध्यापक नहीं मिलेगा, मुझ जैसा गुरु नहीं मिलेगा, फिर जाहिल के जाहिल रह जाओगे। सुनो मेरी बात यह है कि नेशनल वॉर मेमोरियल में तकरीबन 25,000 नाम है। 25,000 नाम है। सुनिए क्या कह रहे हैं मेजर गौरव आर्य, सुनिए, आप सुनना पड़ेगा आपको, वरना फिर फेडर डाउन करवाएंगे तो बहुत होंगे आप लोग। बोलिए मेजर गौरव आर्य। 25,000 नाम है हमारे नेशनल वॉर मेमोरियल में लिखे हुए, जिसमें से करीब 8 साढ़े 8 हजार नाम हमारे उन शहीदों के हैं जो अपनी जानों से गए, जिन्होंने वीरगति प्राप्त करी लड़ाई में, जंग में, चाहे वो 47, 48 की हो, 60 की हो, 62 की हो, सॉरी 65 की हो, 67 की हो। एक मिनट, सबसे पहले पीसीआर, इस आदमी के मुंह पर टेप लगाओ, उसका फेडर डाउन करो सबसे पहले। और नहीं, इसको जरा नीचे, इस गलीज आदमी को निकालो यहां से सबसे पहले। एक मिनट, इसका जरा फेडर डाउन करो इसका। हाँ, मैं बात कर रहा हूं संजीदा मामले पे, समझे? लश्कर के दहशतगर्द, अपना मुंह बंद करो। मैनेजिंग डायरेक्टर हो फिर दूसरा लश्कर बोल रहा है। अपना समझ के रखा है। सुनिए मेजर गौरव आर्य जवाब देंगे, उसके बाद में जीडी बख्शी के पास जाऊंगी, उसके बाद मुझे जीडी बख्शी के पास जाना है। ठीक है, मेजर गौरव आर्य अपनी बात जवाब दो, क्या बोल रहा है? एक मिनट, ये देखिए श्वेता, ऐसे कैसे डिबेट होगी? These people have to keep quiet. मैं ये बहुत क्लियर कर रही हूँ, ये डिबेट मैं कर रही हूँ, ठीक है? अगर आपको लगता है कि आप इतने ही काबिल है तो यहाँ आ जाइएगा। तो ऐसे में जरा कुछ डिसिप्लिन है, वो मान लीजिए, नाम लेकर के मैं बोल रही हूँ, अपने नाम को याद रखिए, और अगर अपने नाम को भूल चुके हैं तो मुझे लगता है कि अपना मुंह बंद करके बैठिए। शांत बैठिए आप, पहले तो शांत बैठिए आप। आपका नाम अभी मैंने नहीं लिया है, कैसे बीच में आ गए डिबेट में, कैसे आ गए? एक मिनट, हम यहाँ छुप कर रहे हैं, एक मिनट, सुनो, एक मिनट, छुप कर रहे हैं। सुनो रंजू साहब, तुम जिहादी हो,
तुम लश्कर के आतंकवादी हो और तुम्हारा नाम ये प्रूफ करता है क्योंकि रंजूशा नाम का एक आतंकवादी भी था लश्कर का। तुम वही हो, तुम वही हो। एक मिनट, मैं इसको बताता हूँ, एक मिनट। आकिब रंजूशा, जब तक तुम लोगों के मुंह पे 4 जूते नहीं पड़ते, तुम लोगों की गुड मॉर्निंग नहीं होती। तुम्हें अच्छा नहीं लगता, तुम्हें समझ में नहीं आता। मैं प्यार से बात कर रहा हूं, जाहिल आदमी, तुम्हें फिर समझ में नहीं आ रहा। अभी मैं जलील करूंगा, फिर माइक फेंक के चले जाओगे। मैं एक अच्छी बात समझा रहा हूं, सुनो। जो तुम्हारे अब्बू हैं फारूक अब्दुल्ला, और जो तुम्हारी मम्मी है महबूबा मुफ्ती, वो ये ज्ञान की बातें नहीं सिखाएंगी, ये मेरे नहीं सिखाएगा। लेकिन जब तक मैं तुम्हें जलील नहीं करूंगा, तुम नहीं मानोगे। भाई तुम जलील, तुम और तुम्हारा ये दूसरा भाई जो बैठा है यहाँ पे माजिद हैदरी, तुम लोग इतने जाहिल किस्म के लोग हो, तुम्हें कुछ भी समझाओ। तुमने वहीं पे, तुमने जहां पे बैठते हो, वहीं पे खाना खाते हो, वहीं पे सब कुछ करते हो, तुम्हें समझाने का कोई फायदा नहीं है। मेरी बात सुनो, तुम लोग इतने जाहिल हो कि मैं क्या समझाऊं तुम्हें, लेकिन फिर भी समझा देता हूं, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली तुम भारत में पैदा हुए थे। तुम अनफॉर्चुनेटली भारत में पैदा हुए थे, बदकिस्मती है इस देश की। आकिब का डाउन कर दीजिए, वॉल्यूम कम करिए, वॉल्यूम कम करिए, आकिब की वॉल्यूम कम करिए। मुझे गौरव आर्या, आप बात पूरी करें, फिर मैं बस 30 सेकंड लूंगा। और मैं एक बात बताना चाहता हूं, ठीक है? मैंने बात करी नेशनल वॉर मेमोरियल की, मैंने ये बताया कि ये अभी पिछले 30 साल में कश्मीर में 42,000 इंडियन सिटीजन हैव डाइड, जिसमें सिक्योरिटी वाले शामिल हैं, जिसमें आम कश्मीरी शामिल है, इसमें और लोग शामिल हैं पाकिस्तान के साथ लड़ते लड़ते, या पाकिस्तान के स्पॉन्सर्ड टेररिज्म। महबूबा मुफ्ती कैसे कह सकती है कि आप पाकिस्तान से बात करो? चाइना के साथ क्या हुआ? हमारी बॉर्डर पे झड़प हुई है, वो हम रिजॉल्व कर रहे हैं। पाकिस्तान के साथ 4 जंगें हो चुकी हैं, पाकिस्तान 26/11 कर चुका है, पाकिस्तान 1993 में बॉम्बे में बॉम्बिंग्स कर चुका है, सरोजनी नगर मार्केट में बॉम्ब कर चुका है पाकिस्तान, अक्षरधाम मंदिर में पार्लियामेंट अटैक की बात कर लीजिए आप, 1999 कारगिल की बात कर लीजिए, पीछे जो 3 जंगें हुई, मैं उसका नाम ही नहीं ले रहा। हजारों हिंदुस्तानी मारेगा, ये कह रहे हैं कि साहब बात कर लो। कैसे बात कर लें? और ये दो जो पाले हुए इनके माजिद हैदरी और रंजूशा, ठीक है, इनके डोमेस्टिकेटेड XYZ, ये यहां पे आके कहते हैं कि मेजर को हम शेर सुनाएंगे। भाई मेजर को शेर सुनाएंगे, क्यों सुनाएंगे? मुशायरा चल रहा है, घिग्गी बन गई है सर। सवाल यही है कि भाई आप लोग किस हैसियत से बात बोलते हैं कि बात होनी चाहिए। मैं मेजर जनरल जीडी बख्शी को भी अब डिबेट में लेना चाहती हूँ। मेजर जनरल जीडी बख्शी जी, अभी आप सुन रहे होंगे सर, सवाल तो यही कि इतनी वकालत क्यों की जाती है? आखिर क्या इन्हें नजर नहीं आता, चाहे मुंबई टेरर अटैक हो, पुलवामा हो, किस तरह से बेगुनाहों का खून बहाया है पाकिस्तान ने, उसके बाद भी हर बार पाकिस्तान की पैरवी, तो ये पाकिस्तान क्यों नहीं चले जाते? हमसे लड़ने आए हो, फिर रिंग बनाओ ना, रिंग में लड़ो। अरे आकिब, रिंग से तो बाहर आपको निकाल देंगे 2 मिनट के अंदर। आकिब आप चुप रहिए। आकिब, जनरल जीडी बख्शी का नाम मैंने लिया है, मेजर जनरल जीडी बख्शी बोल रहे हैं। बोलिए सर, बोलिए। देखिए मैं कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान से 4 जंगें हो चुकी हैं अब तक, हजारों लाशें बिछ चुकी हैं इस कायनात में। और दूसरी बात ये कि इसके बावजूद जब प्रधानमंत्री मोदी जी ने अपना कार्यभार संभाला, एक के बाद एक अपनी फर्स्ट टर्म में उन्होंने 50 कोशिशें करी, पाकिस्तान गए, वो नवाज शरीफ की अम्मी के पांव छुए, सब कुछ आजमा के देख लिया शांति का। क्या मिला हमें? उड़ी का पीठ में छुरा घोंपा गया। क्या मिला हमें? पुलवामा का कत्लो गारत। और उसके बावजूद, बकवास बंद करो 1 मिनट, मैं कह रहा हूं उसके बावजूद भी ये लोग चाहते हैं कि हम पाकिस्तान से पीठ में छुरा घुमाते रहें। आप मेजर जनरल से बात कर रहे हैं, मैं ये बर्दाश्त नहीं करूंगी। आकिब की आवाज कम करिए। चिल्लाने आया यहाँ मेजर जनरल जीडी बख्शी बोल रहे हैं, और आकिब को जरा मैं सिखा दूं, अगर तमीज नहीं आती है ना तो आप तमीज सीख करके यहाँ से जाइएगा। वो मेजर जनरल जीडी बख्शी हैं, अगर तमीज से नहीं बोलना है तो चुप बैठ जाओ, वरना आवाज भी बंद कर देंगे। अभी में कितना तमीज है? मेजर जनरल जीडी बख्शी, आप अपनी मैं कह रहा था कि देखिए, ये वही महबूबा मुफ्ती है जिसने हमको कहा था कि खून बहेगा, खून की नदियां बहेंगी इस वादी में। ये खूना खच्चर हमको दिखाना चाहती है, और पाकिस्तान से शांति की बातें। अरे वाह साहब, हमको कहा जा रहा है कि भारत की अर्थी को कंधा देने वाला कोई नहीं मिलेगा, ये कहा था इस मोहतरमा ने।
और कहा था कि खून की नदियां बहेंगी। हटा 370, हटा वो 51A 52A और बिल्कुल शांति है। 60% लोग जो है निकल के आए। एक टेररिस्ट ने दुम उठा के 2 गोली क्या चला दी, बांचे खिल गई। अरे अब युद्ध शुरू हो गया फिर से। अरे तुम्हारे 2 टके के चूहे, तुम्हारे टेररिस्ट जो हैं वो मारे जाएंगे बेमौत और बिल्कुल किसी से बात करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब समझ आ गया है कि ऐसे लोगों को केवल बंदूक की नली की भाषा ये लोग भी समझे इस बात को। जो देश के खिलाफ होगा, जो अमन शांति की राह में अगर रोड़े अटकाएगा तो फिर उसको जवाब दिया जाएगा।